હવે જોઈશું સમાચારો વિસ્તારથી. શહેરના જાણીતા ઉદ્યોગપતિ મહેશ સવાણીએ આમ આદમી પાર્ટીનો ખેસ પહેરી લીધો છે. ભાજપ સાથે વર્ષોથી સંકળાયેલા મહેશ સવાણીએ આજે મનીષ સિસોદિયાની સુરત મુલાકાત સમયે યોજાયેલી પત્રકાર પરિષદમાં ઉદ્યોગપતિ મહેશ સવાણીએ આમ આદમી પાર્ટીમાં જોડાવું નક્કી કર્યું છે. આ પજોડાયેલા મહેશ સવાણી ભાજપના રાગ દ્વેષની વાત કરતા કરતા રડી પણ પડ્યા. સેવાકીય પ્રવૃત્તિ કરતા દાનવીર મહેશ સવાણીએ પત્રકાર પરિષદને સંબોધતા જણાવ્યું હતું કે મારે હવે સેવા કરવી છે અને સેવા કરવા જેલમાં જવા પણ હું તૈયાર છું. આમ આદમી પાર્ટીના નેતા અને દિલ્હીના નાયબ મુખ્યમંત્રી મનીષ સિસોદિયાનું આજે સવારે 7 વાગ્યાની આસપાસ સુરત એરપોર્ટ પર આગમન થયું હતું. મનીષ સિસોદિયાના સ્વાગત માટે એરપોર્ટ પર મોટી સંખ્યામાં કાર્યકર્તાઓ ભેગા થયા હતા. વહેલી સવારથી ચુસ્ત બંદોબસ્ત પણ ગોઠવાઈ ગયો હતો. મગદલા ચોકડી પરથી જ કાર્યકર્તાઓને પરત મોકલી દેવાતા કાર્યકર્તાઓએ પણ નારાજગી વ્યક્ત કરી. ઈસુદાન ગઢવીએ આ બાબત ખરાબ હોવાનું પણ જણાવ્યું છે. કિશોર કાકાને બાદ કરતા આપના તમામ નેતાઓ મનીષ સિસોદિયાના એક્ઝિટ સમય પર એરપોર્ટ પર પહોંચી ગયા હતા. જોકે સિસોદિયા સર્કિટ હાઉસ ખાતે પહોંચ્યા ત્યારે આપના નેતાઓ સાથે લાંબી મિટિંગો પણ ચાલી. મનીષ સિસોદિયા જણાવે છે કે સુરતમાં હવે યુવાનો ભણેલા લોકોની ટીમ છે. ગુજરાતમાં પણ હવે આપનું કામ બોલાઈ રહ્યું છે. ગુજરાતીઓને આપ પ્રત્યે વધુ વિશ્વાસ છે. મહેશ સવાણીએ લાંબા સમય સુધી સેવાભાવી કર્યા છે ત્યારે હવે તેઓ આપમાં જોડાઈ ગયા છે. ભારતીય જનતા પાર્ટીનું આજે ભારતીય ઝઘડતી પાર્ટી નામ થઈ ગયું છે. પાટીદાર સમાજ અગ્રણી અને જાણીતા ઉદ્યોગપતિ સમાજસેવી મહેશ સવાણી આમ આદમી પાર્ટીનો હાથ પકડ્યો છે. ભાજપ પક્ષથી નારાજ મહેશ સવાણી આમ આદમી પાર્ટી જોડાવા હોવાને છેલ્લા ઘણા સમયથી વાત વહેતી હતી ત્યારે આદરજે મહેશ સવાણીએ સુરતની મુલાકાતે આવેલા આમ આદમી પાર્ટીના દિલ્હીના નાયબ મુખ્યમંત્રી મનીષ સિસોદિયાના હસ્તે આપનો ખેસ પહેરી આપમાં એન્ટ્રી મારી દીધી છે. મહેશ સવાણી વર્ષોથી સેવાકીય પ્રવૃત્તિ સાથે જોડાયેલા છે ત્યારે આમ આદમી પાર્ટીમાં જોડાતાની સાથે તેમણે મારે સેવા કરવી છે અને જેલમાં પણ જવા તૈયાર છું એવું પત્રકાર પરિષદમાં જણાવ્યું હતું. ભાજપના રાગ દ્વેષની વાત કરતા મહેશ સવાણીની આંખોમાં આંસુ આવી ગયા હતા. મનીષ સિસોદિયાએ પત્રકાર પરિષદ સંબોધતા હવે દિલ્હી જ નહીં પરંતુ સુરતમાં પણ આપ જોરદાર કામ કરશે. મનીષ સિસોદિયાએ મહેશ સવાણીના આમ આદમી પાર્ટીનો ખેસ પહેરાવીને ગુલદસ્તાથી તેમનું સ્વાગત કરી પાર્ટીમાં જોડાવા બદલ આવકાર્યા હતા. મહેશ સવાણી જણાવે છે કે હું કફન પહેરી નીકળી ગયો છું, ભલે મને ગાળો ખાવી પડે, મને વાંધો નથી. ભાજપ સરકારમાં સેવા કરવા છતાં યાતના મળી હોય આમ આદમી પાર્ટીમાં મેં જોડાવાનું નક્કી કર્યું છે. ભાજપ પક્ષથી નારાજ મહેશ સવાણી ખુલીને પોતાના મનની વાત રજૂ કરતા દેખાયા હતા. વખતે જે તે સમયે મને પૂછ્યું, હું સેવાનો માણસ છું, મને બધા મારા મિત્રો એમ કહેતા હતા કે તમે રાજકારણમાં જાઓ તો સેવા થાય. રાજકારણ મારું ફિલ્ડ હતું જ નહીં, પણ મારે રાજકારણને ફિલ્ડ કરવું પડ્યું. કારણ કે મારે સુરતનું નહીં, મારે ગુજરાતનું વિચારવાનું છે, મારે દુઃખી લોકોનું વિચારવાનું છે. એટલે મેં દુઃખી લોકોનું વિચાર્યું. પાટીદારની મિટિંગ એને ન કહી શકાય. જો હું ખોડલધામ કાગવડ કમિટીના પ્રમુખ હતા, પાટીદાર સમાજના ઘણા બધા આગેવાનો છે અને એમાં ઘણા બધાના અલગ અલગ મંતવ્ય હોય. મહેશભાઈ કે સાથ મેં મહેશભાઈ કા આના અપને આપને ઇસ બાત કા સંકેત હૈ कि सरकार में बैठे हुए लोगों के तमाम डरावने चेहरों के बावजूद, तमाम उनके आक्रांत एटीट्यूड उनके अप्रोच के बावजूद, आज गुजरात के आम व्यापारी में, गुजरात के आम आदमी में जो गुजरात के लिए सपना देखता है, कुछ संकल्प जग रहा है. आज महेश भाई में जगह है, अभी आप आने वाले समय में देखेंगे और बहुत सारे लोगों के अंदर वो जगेगा और वो आगे आके आम आदमी पार्टी ज्वाइन करके एक नए गुजरात के लिए सबका साथ थामे. आप आने दीजिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे इस बात पर, फिर बताएंगे. आपको आके सब रखेंगे, सब पे बात करेंगे. कितने बड़े बड़े नेता आपके संपर्क में हैं? अभी समय आने दीजिए. बहुत सारे लोगों को जिनको उम्मीद है कि अब समय बदलेगा, राजनीति बदलेगी, बहुत लोग और जोड़ देंगे. गुजरात विकास मॉडल की बात होती है तो आम आदमी पार्टी के क्या मुद्दे होंगे आगामी विधानसभा चुनाव में? મારું કોઈ પણ કામ હોય ને એ કોઈ પાર્ટી રિલેટેડ ન હોય, એ સામાજિક કામ હોય યા સામાજિક તોર પર થતું હોય. અને અમારું કામ છે તમામ લોકોને બોલાવવાનું. એવું તો કંઈ નથી થયું. એવું થયું કે આમાં તમે કોની સાથે કામ કરો છો,
मैं कीधु हूँ सेवा साथ काम करूँ छू जो सेवा में जोड़ेला है एमनी साथ काम करू छू अने सेवा में आप जोड़ेलो हो तो आप साथ काम करू छू। घर बना सौ रूपया तो मैं कई जगह घर बना कोई आशा हो तो घर बांधेलू है टाइम न लगे सीधा जवाय પણ મેં એવું ઘર નથી પસંદ કર્યું, મેં એવું ઘર પસંદ કર્યું કે ખુલ્લું છે અને એમાં લોકો માટે લોકોને કેવું ઘર જોઈએ છે, જે સેવાના કામો છે એમાં હું કઈ રીતે લોકોને દિલાસો આપી શકીશ। આજ ગુજરાત મેં હમ તો જહાં ભી જા રહે હૈ હમારે પાર્ટી કે કાર્યકર્તા ચારો તરફ બન રહે હૈ નયે ઓર ઇસી ઉમ્મીદ પે બન રહે હૈ કે ભાઈ જો વિકાસ કી બાત હોતી હૈ उसमें स्कूल विकास में है कि नहीं है, सरकारी अस्पताल उस विकास में है नहीं, गांव के किसान के लिए गांव के युवा के लिए रोजगार उसमें है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें उसमें होती हैं। तो जो महेश भाई ने रखा और ये महेश भाई का काम अपने आप में इस बात का प्रमाण है, उस विकास के मॉडल के बीच अगर गुजरात के एक उद्योगपति को अपना पैसा लगाकर वो काम करना पड़ रहा था जो सरकार को करना चाहिए था तो गैप तो बहुत बड़ा है। 27 पार्षदों पर और आम आदमी पार्टी के दो जो शिक्षक समिति चुनाव है उन पर कुल 29 लोगों पर FIR सूरत किस्म दर्ज हुई है, क्या कहेंगे इस मामले? देखिए मैं दिल्ली में भी इस बात को कहता रहा हूं और यहां भी बहुत जिम्मेदारी के साथ और अपने अब ये सारी चीजें साक्ष्य है साक्ष्यों के दम पे कहना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी इसका शॉर्ट फॉर्म BJP बना भारतीय जनता पार्टी से, आज उसका फुल फॉर्म भारतीय झगड़ा पार्टी हो गया है। आज उसके पास केवल और केवल झगड़ने के अलावा कोई एजेंडा नहीं है। वो सूरत नगर निगम में बैठती है तो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं से झगड़ती है, वो वेस्ट बंगाल से झगड़ लेती है उनके मुख्यमंत्री उसके चीफ सेक्रेटरी से झगड़ लेती है, वो ट्विटर से झगड़ लेती है। आजकल भारतीय जनता पार्टी केवल भारतीय झगड़ा पार्टी बनकर रह गई है, उनके पास ना गुजरात के लिए कोई काम है ना देश के लिए कोई काम है। कोविड मिसमैनेजमेंट, उन्हें जब उनको मैनेजमेंट करना था तो वो चुनाव लड़ रहे थे, जब चुनाव हार गए तो चुनी हुई सरकारों से लड़ने लगे। तो आज की तारीख में केवल और केवल उनका यही काम रह गया है और क्यों रह गया उसको भी समझ लीजिए। मुझे मेरे साथियों ने इस पर चर्चा की मुझसे, उन्होंने मुझको बताया कि सूरत में नगर निगम में शिक्षा समिति जो है वो 600 करोड़ रुपए के शिक्षा के बजट पर फैसला लेती है। सूरत नगर निगम के स्कूलों के 600 करोड़ के बजट पर भारतीय जनता पार्टी मनमर्जी चलाती आई है पिछले कई वर्षों से। आज जब ये अवसर आया, सूरत के लोगों ने उनको चुनौती देके कहा कि अब हमें आप पे भरोसा नहीं है, तो ये मौका आया कि दो पार्षद अगर आम आदमी पार्टी के उसमें शामिल हो जाते उस कमेटी में तो उनकी 600 करोड़ की चोरी रुक सकती थी। आज अगर वो इसलिए नहीं लड़े, लड़े इसलिए कि उनको 600 करोड़ की चोरी बरकरार रखनी है। भारतीय जनता पार्टी सूरत नगर निगम में शिक्षा के बजट के 600 करोड़ की चोरी को बरकरार रखना चाहती है, इसलिए उन्होंने सारी धांधली की और धांधली करके आम आदमी पार्टी के निगम पार्षदों को समिति में निकाल दिया। गुजरात का मकान बनाया जा सकता है, उसकी यहाँ नींव रखने वाले भाई गुलाब भाई और साथ साथ आज इस पार्टी में शामिल हो रहे, इस पार्टी परिवार का हिस्सा बन रहे और अभी अपने भावपूर्ण अभिव्यक्ति से हम सबके अंदर जोश भरने वाले महेश भाई, मैं सबसे पहले तो महेश भाई का आम आदमी पार्टी में स्वागत करता हूं और मुझे बहुत खुशी है कि गुजरात में आम आदमी पार्टी दिन दूनी रात चौगनी स्पीड से बढ़ती जा रही है। 4 महीने पहले मैं यहाँ जब आया था चुनाव के समय पे तो आप में से कई पत्रकार साथियों ने बहुत जायज बात करते हुए पूछा था भाई आप नई नई पार्टी हैं, आपका जोश है लेकिन स्थायित्व कितना है, विस्तार की संभावनाएं कितनी है। 4 महीने के अंदर अंदर हम सब गवाह हैं कि जिस तरह से सूरत की बात करें तो सूरत के आम लोगों ने जिस तरह से आम आदमी पार्टी पर भरोसा करके एक यंग एजुकेटेड टीम
पॉलिटिक्स में लेके आए हैं सूरत के लोग, और जिस तरह से लगभग 120 दिन हो गए, 125 दिन हो गए करीब उनको चुने हुए, जिस तरह से उन सब लोगों ने जमीन पर उतर कर काम किया है, अब सिर्फ दिल्ली का काम नहीं है, अब गुजरात का भी काम बोलने लगा है, आज गुजरात के पार्षदों का काम भी बोलने लगा है, उनका आचरण बोलने लगा है, उनकी ऊर्जा बोलने लगी है, उनकी पॉलिटिक्स बोलने लगी है गुजरात में। तो उस सबसे प्रभावित होकर आज महेश भाई आम आदमी पार्टी परिवार में शामिल हो रहे हैं, और ये आम आदमी पार्टी के प्रति, आम आदमी पार्टी के नेतृत्व राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल जी की राजनीति के प्रति एक उनका सम्मान है कि उन्होंने इतना लंबा समय समाज सेवा में लगाने के बाद, और एक सिर्फ समाज सेवा नहीं, साथ साथ एक सफल उद्योगपति होने के बाद ये तय किया कि अब मैं आम आदमी पार्टी में आके वो सेवा करना चाहता हूँ जिसको मैं जीवन भर करता रहा, जिसके लिए मैं अपना कमाए शब्दों को उतना नहीं पकड़ पाता हूँ, लेकिन उसके बावजूद कहते हैं ना कि भावना की कोई सीमा नहीं होती है, तो जिस भाव के साथ उन्होंने अपनी बातें रखी उससे बहुत स्पष्ट हुआ कि उनको भी बहुत उम्मीद है, और गुजरात के एक एक व्यक्ति को बहुत उम्मीद है कि आम आदमी पार्टी के ये लोग अब गुजरात में एक नई राजनीति की इबारत को सफल बनाएंगे, और उस सपने को सफल बनाएंगे जिसको सपने को लेके लोग कई बार कांग्रेस को और उसके बाद लगातार कई वर्षों से बीजेपी पे भरोसा करते आए, वो भरोसा आम आदमी पार्टी के प्रति बढ़ रहा है। तो मैं आज इस अवसर पर अपने सभी कार्यकर्ताओं को बधाई देना चाहता हूँ, अपने सभी नवनियुक्त पार्षदों को जिन्होंने 125 दिन के अंदर अंदर इतना शानदार काम किया है जमीन पर उतर कर कि लोगों का विश्वास अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में उनकी राजनीति में और बढ़ा है, और तमाम लीडर्स को बधाई देना चाहता हूँ। मैं पुनः इस बात को दोहराना चाहूँगा कि आज पूरे देश में राजनीति की बात करें तो एक पार्टी है, और ख़ासतौर से गुजरात की बात करें तो एक पार्टी है जो पिछले 20-22 साल से 27 साल से कई जगह पर सत्ता में बैठी है, वो सत्ता की पार्टी है, और एक पार्टी है जो जनता के बीच बैठी है और जनता के बीच से निकल कर आ रही है। आज आने वाला चुनाव जो होगा गुजरात का, वो सत्ता में बैठी पार्टी और जनता के बीच से निकल आ रही पार्टी के बीच ही होना है। और दिल्ली में जैसे मैंने अपील की थी दिल्ली के बारे में, कि दिल्ली में जब लोगों ने देखा कि अरविंद केजरीवाल जी की राजनीति की बदौलत वो काम 5 साल में हो सकते हैं जो कांग्रेस पिछले 80-90 साल के मकान में रह के नहीं कर पाई, और बीजेपी 20-25 साल के मकान में रह के नहीं कर पाई, वो केवल 5 साल में वो काम हो सकते हैं। तो मैं गुजरात के साथियों को भी कहना चाहता हूँ, गुजरात के अपने भाइयों बहनों को भी कहना चाहता हूँ कि एक बार आने वाले समय में आम आदमी पार्टी में अपने विश्वास को और मजबूत करें, अपने संकल्प को, और आम आदमी पार्टी के साथ खड़े हों। एक बार आम आदमी पार्टी को जहाँ जहाँ आप देखते चले जाएंगे, आप बीजेपी और कांग्रेस को भूलते चले जाएंगे, ऐसा हमारा दावा है। धन्यवाद। मैं आपके प्रश्न लेना चाहूँगा। जी मनीष भाई, आज सूरत की मुलाकात है, क्या कहोगे? मैं पिछले कई बार से जब से गुजरात आ रहा हूँ, हर बार ये फील करता हूँ कि गुजरात में आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं का उत्साह बढ़ता जा रहा है और गुजरात की हवा बदल रही है। तो आज कार्यकर्ता साथियों के साथ मुलाकात होगी, आगे की कुछ रणनीतियों पर चर्चा होगी। कौन-कौन कार्य यहाँ पर आपके साथ जुड़ रहे हैं? अभी दिन भर बात करेंगे। आपके आने से पहले पुलिस बंदोबस्त है यहाँ पर, ज्यादा पुलिस ने रोड रोड ब्लॉक किया, लोगों को नहीं आने दिया, क्या कहोगे? ये अनफॉर्चुनेट है इस तरह के। ब्यूरो रिपोर्ट, चैनल आई विटनेस, सूरत।